बस फाइनली रियलमी की तरफ से और एक 5G फ़ोन मेरे पास आ गया, जो कि मैंने फ्लिपकार्ट से ऑर्डर किया था, रियलमी C67 5G। तो चलिए सबसे पहले इस फ्लिपकार्ट डब्बा को ओपन करके देखते हैं इसके अंदर क्या क्या मिलता है। यहाँ पे फ्लिपकार्ट डब्बा को ओपन करने के बाद ही आप यहाँ पे देख लीजिए, यहाँ पे रियलमी 67 का बॉक्स देखने को मिल जाता है, जो कि कुछ इस टाइप की होने वाले। सबसे पहले यहाँ पे और एक बॉक्स मिलता है, देखते हैं इस बॉक्स के अंदर क्या मिलता है। यहाँ पे सिम रिजेक्टर पिन मिलता है, मैनुअल गाइड बुक मिलता है जो कि कोई नहीं पढ़ता है, जिसका क्वालिटी मैं कहने वाला हूँ ठीक ठाक है। और यहाँ पे फोन मिल जाता है जो देखने में भाई काफी प्रीमियम सा है इसके। और यहाँ पे 33 वाट का एडाप्टर मिलता है एंड यहाँ पे टाइप सी केबल मिल जाता है। तो ये था सारे बॉक्स कंटेंट।